ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦੇਖੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖੋ ਸਾਹਮਣੇ ਭੀੜ ਜਿਹੜੀ ਖੜੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਉਲਟਾ ਸਾਰੇ ਉਲਟੇ ਨਜ਼ਰ ਆਣਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹੂੰਗਾ ਉਹ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਿਖਾ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਉਲਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਖੜੇ ਆ ਸਾਡੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਲਟਾ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਦਰਖਤ ਨੂੰ ਦੇਖੋਗੇ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਦਰਖਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਮੇਜ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹ ਪੁੱਠਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈਂਜ਼ ਲਗਾ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਉਲਟਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਬਗੈਰ ਲੈਂਜ਼ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਲਟਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਦਰਖਤ ਦਿਖਾ ਦਿਉ, ਦਰਖਤ ਸਿੱਧਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇੱਧਰ ਆ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਉੱਧਰਲਾ ਹੁਣ ਕੰਧ ਦੇ ਪਾਰ ਮਤਲਬ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤੋ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਪੈਰੀਸਕੋਪ ਹੈ, ਇਹ ਯੰਤਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਹੀਟ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਦੇਖੋ ਉਹ ਲਿਕੁਇਡ ਉੱਪਰ ਉੱਪਰ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਉਂ ਉੱਪਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਰਲ ਪਦਾਰਥ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਗਰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਫੈਲਦੇ ਅਤੇ ਠੰਡਾ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁੰਗੜਨਗੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਸਪ੍ਰੀਤ। ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਇੰਟਰਵਿਊ ਬੇਹੱਦ ਖਾਸ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬੜੀ ਐਂਟਰਟੇਨਿੰਗ ਹੋਵੇਗੀ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਾ ਪੂਰਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣੋਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਜਾਦੂ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਜਾਦੂ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਇੰਸ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹੋਣਗੇ ਡਾਕਟਰ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ। ਸਰ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਰ, ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਮੈਜਿਕ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਬਟ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਾਇੰਸ ਹੁੰਦੀ, ਵਿਗਿਆਨ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਵੱਖਰਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਆਈਡੀਆ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਯੂਨੀਕ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਜਾਵੇ? ਦੇਖੋ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਨਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚਾਹਨਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿੱਥੋਂ ਸੀਗਾ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕੀਤਾ ਕਿਸਨੇ ਸੀਗਾ। ਪਰ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੁਕੀਆਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਸਾਡੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੱਭ ਕੇ ਉਸ ਅਪਰੇਟਸ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ, ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮੈਂ ਯਤਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਸਫਲ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਤਾਂ ਰੁਚੀ ਵੱਧਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜੋ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਉਹ ਸੇਧ ਲੈਂਦੇ ਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ। ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਕਾਰ ਬਣਾਈ, ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਕਾਰ ਖਰੀਦੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ, ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਮਾਨ ਨੂੰ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਸਮਾਨ ਨੂੰ ਰੱਖ ਕੇ ਮੈਂ ਜਿਉਂਦਾ ਚੱਲਿਆ। ਤਾਂ ਬਸ ਹੁਣ ਮਤਲਬ ਵੀ ਆਰਾਮ ਕਰਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਅੱਛਾ, ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦੀ ਹਾਂ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਵੀ। ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਹੈ ਨਾ, ਆਪਣੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਦੀ, ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥਿਊਰੀ ਵੱਲ ਫੋਕਸ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਘੱਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵੀਕ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਐਗਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਸ ਗੱਲ? ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਮੈਂ ਐਗਰੀ ਕਰਦਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ। ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਰਾਦਰ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨ ਦਾ ਸੈਂਸ ਕਿ ਰੋਜ਼ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਦਾ ਦਿੱਤਾ, 6 ਦਿਨ ਮਤਲਬ 5 ਦਿਨ ਥਿਊਰੀ ਦੇ ਦਿੱਤੇ, ਨਹੀਂ, ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, 3 ਦਿਨ 3 ਦਿਨ, ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 1 ਦਿਨ ਥਿਊਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ, ਫਿਰ ਥਿਊਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ, ਫਿਰ ਥਿਊਰੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ। ਜੋ ਥਿਊਰੀ ਕਰਾਈ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਸੰਬੰਧਿਤ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਦਾ ਦਿਨ ਪੂਰਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਡੀਪਲੀ ਸਮਝ ਆਉਣਗੀਆਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਸਕਣਗੇ, ਮੇਰਾ ਇਹ ਮੰਨਣਾ। ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਲਾਭਦਾਇਕ ਹੋਏਗੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ, ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਿਓ, ਅੰਤ ਤੱਕ ਬਣੇ ਰਹੋ। ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਰ। ਦੇਖੋ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਇੰਸ ਦੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਰੱਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਡਿਸਕ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਇਹ ਡਿਸਕ ਕੀ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 7 ਰੰਗਾਂ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਤਾਂ ਇਹ 7 ਰੰਗ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਵਾਇਲਟ, ਇੰਡੀਗੋ, ਬਲੂ, ਗ੍ਰੀਨ, ਯੈਲੋ, ਔਰੇਂਜ ਐਂਡ ਰੈੱਡ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਜਦੋਂ 7 ਰੰਗਾਂ ਨੂੰ ਘੁੰਮਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸਫੈਦ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਤਾਂ ਸੂਰਜ ਤੋਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਕਿਰਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ, ਉਹ ਸਫੈਦ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਵਾਈਟ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਦੱਸਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਇੱਕ ਨਿਊਟਨ ਜਿਹੜਾ ਵਿਗਿਆਨੀ ਸੀ ਸਾਡਾ, ਉਸਨੇ ਡਿਸਕ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਹ ਡਿਸਕ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਉਹ ਦੱਸਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਲ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ 7 ਰੰਗ ਮਿਲ ਕੇ ਸਫੈਦ ਬਣਿਆ ਅਤੇ ਸਫੈਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ 7 ਰੰਗ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਪ੍ਰਿਜ਼ਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਦਿਖਾਇਆ ਨਾ ਸਾਨੂੰ, ਤਾਂ ਉਸ ਪ੍ਰਿਜ਼ਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੇ 7 ਰੰਗ ਹੈ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ। ਤਾਂ ਇਹ ਹੁਣ ਕਈ ਮਲਟੀ ਪ੍ਰਿਜ਼ਮ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਜੇ ਨੇੜੇ ਕਰਕੇ ਫੋਕਸ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ 7 ਦੇ 7 ਰੰਗ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕਈ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣਗੇ। ਤਾਂ ਉਹ ਰੰਗਾਂ ਨੂੰ ਰੰਗਾਂ ਦੇ ਵੱਖਰੇਵਾਂ ਕਰਨਾ, ਜਿਸ ਦੇ ਡਿਸਪਰਸ਼ਨ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਬਣਦਾ ਸਪੈਕਟਰਮ,
सत्त रंग जिहड़े बणदे आ उसनूं असीं स्पैक्ट्रम पढ़ाया जांदा ते डिस्पर्शन हो रहा डिस्पर्शन दे नाल स्पैक्ट्रम जिहड़ा उह तैयार हो रहा साडे कोल ते सत्त रंगां दा उसने जिहड़ा ज्ञान करवाता सानूं ते विद्यार्थी जदों अपने सहजी देख लैंदे आ इस प्रैक्टिकल दे राहीं तां उहनां नूं पता लग जांदा वी हाँ अच्छा जदों इह किरणां इत्थों आईआं इत्थों मुड़ीआं मुड़न दे नाल किहड़ी घट मुड़ी आ किहड़ी वध मुड़ी आ किहड़ा वेवलैंथ किन्नी सी तरंग लंबाई जिसनों असीं पंजाबी च कह दिंदे आ तां उसदा उसनूं ज्ञान होना शुरू हो जांदा तां इस तरां दे नाल उसनूं पढ़ाई करनी बड़ी आसान हो जांदी है क्योंकि जिहड़ी इह पढ़ाई बनी हुई है इस दे विच असीं वेवलैंथ नूं लैमडा दे नाल लिखदे आ जिहड़े ग्रीक लैटरस आ साडे अल्फा बीटा गामा डेल्टा थीटा लैमडा है ना तो उसनूं पता लग जांदा वी नहीं तां लैमडा लिखण लगे उलझिया रहिंदा वी लैमडा नूं मैं लिखणा किवें आ पुट्ठी जी वाई पाई पई है पर उसनूं इस गल दा इलम होना शुरू हो जांदा जदों इह देखदा ते करदा कि हाँ इह इस तरां दे नाल लिखिया जाऊगा ते इहदा परपज़ यह सीगा भी इहदे ते तरंग लंबाई जिहड़ी है दसी जा रही सी हुण तरंग जिहड़ी है चलदी दो तरह के नाल है एक ट्रांसवर्स है एक लोंगीट्यूडनल है एक मतलब एक क्रैस्ट ते ट्रफ की फॉर्म च चलती है कंप्रैशन रेरीफैक्शन की फॉर्म च चलती है उसनों समझाना फिर उस तो बाद उसका दसना भी दो क्रैस्ट के जिहड़ी कंजैक्टिव क्रैस्ट है उन्होंने विचकार जिहड़ा डिस्टेंस है दूरी है उसनों असी की कहिंदे आ लैमडा कहिंदे आ तो इस तरह ही कंप्रैशन ते रेरीफैक्शन के केस के हुंदा तो उसनों पता लग गया भी तरंग लंबाई की हुंदी है तो जे किताब के पढ़ता कि लैमडा वेवलैंथ हुंदी है तो उसनों पता ही नहीं लगना सीगा इसलिए प्रैक्टिकल की इंपोर्टेंस वध जांदी है और मैं भी ये देखिया कि जिन्हें विद्यार्थी मेरे को इत्थे आके प्रयोग करते हैं हाथी प्रयोग करते हैं देखते हैं समान नूं चकते हैं तो प्रयोग करते हैं तो उन्होंने ये महसूस हुंदा कॉन्फिडेंस लैवल बिल्टअप हुंदा भी हाँ यार ये गल तो आपां ने पढ़ी सीगी अज मैं मतलब आप अपने हाथी करके देख ली हुई है तो इस गल का बड़ा इस लाभ मिल रहा है कि उसनों पता लगता है कि हाँ मैं ये किस तरह के नाल प्रोजेक्ट कर सकता हूँ अगे असी देखते हाँ कि प्रकाश दियां असी गल्लां कर रहे हैं तो एक ऐसा कुदरती जिहड़ा प्रकाशी यंत्र है साडे कोल उह साडी मनुखी अख है ये जिहड़ी अख है अख दे विच असी दिखाया कि जिहड़ा ये ऑप्टिक नर्व है जिसनों असी प्रकाशी नाड़ी कह दिंदे हाँ ये रैटिना दे विचों हो के जिहड़ा इमेज बनता है वह इमेज नूं ब्रेन तक भेजती है वह फिर ब्रेन तो जिहड़ा इमेज है साडे कोल उह सीधा होकर सानूं नज़र आता है कि असी ये चीज़ देख रहे हैं पर वह उल्टा बनता नज़र फिर सानू सीधा करके साडा दिमाग दसदा भी असी ये चीज़ नू देख रहे हैं हुण वो उन्हां नू दसना कि उल्टा किवें बनिया सी हुण विद्यार्थी नू जे कह दी भी सामने जिहड़ी चीज़ तू देख रहे हैं ये उल्टी है वो कहूगा नहीं जी ये तो सीधी है क्योंकि उन्हें तो सीधी नज़र पर उस दे विच की उल्टा की होया वह प्रतिबिंब उल्ट होया तो प्रतिबिंब नू दिखाने के लिए असी एक यंत्र तैयार किया और आम ही ये यंत्र घर दे विच ही बनाए जा सकते हैं एक लैंस असी इधर लगाया एक लैंस नूं इधर लगाया तो इस दे विचों जदों तुसी कोई चीज़ नूं देखोगे तो तुहानूं देखो सामने भीड़ जिहड़ी खड़ी है तुसी उसनूं उल्टा सारे उल्टे नज़र आएंगे ठीक है ना मैं कैमरामैन साथी नूं भी कहूँगा वह इस दे विचों दिखा सकदा उन्हां नूं कि सानूं हुण उल्टियां चीज़ां नज़र आ रही हैं सामने जिहड़े लोग खड़े हैं साडे वो उन्हां नूं उल्टा दिखाया जा रहा तो उल्टा होया कि विद्यार्थी नूं समझ आ गया ओहो अच्छा वो सामने वाले तो सीधे खड़े रहे लेकिन इस दे विच कोई प्रतिबिंब बनया इमेज बनया जिसनों अंग्रेजी कहा जाता तो इमेज जिहड़ा उल्टा होया हुण इमेज उल्टा क्यों होया उस दे पिछे की साडा प्रिंसीपल की है उस ते है भी प्रकाश जिहड़ा सीधियां रखावां चलदा लाइट ट्रैवल्स इन स्ट्रेट लाइन हुण प्रकाश है जिहड़ा सीधियां रखावां दे विच चल रहा है जिहड़ा सूरज तो जिहड़ा प्रकाश साडे कोल पहुँच रहा है वह बिल्कुल सीधियां रखावां दे विच ही पहुँच रहा है उस ते बेस्ड असी इक ये बनाया यंत्र जिसनों असी पिन होल कैमरा कहें हूँ इस पिन होल कैमरा दे विच की है साडे कोल मैं तुहानू दिखाना खोल के क्योंकि बच्चे नू ये खोल के दिखानी चीज़ बहुत जरूरी है ताकि उसनू ये पता लग जाए भी कि उस दे विच लेंस किहड़े लगाए से यह जे खुली है चीज़ तो इस दे विच की है एक शटल बॉक्स है साडे कोल जिहड़ा कि आम सिट दिता जांदा पर उस दे विच एक होल किया होया ये तुसी देख सकते हो इस दे विच एक होल है तो हुण इसे लई ये होल है जिहड़ा वह पिन साइज़ दा पिन होल कैमरा इसका नाम रखा गया हुण इस दे विच स्क्रीन दे तौर दे उत्ते एक असी ट्रेस पेपर लगाया और इस नू इस दे विच असी बंद गया हुण इस दे विच लेंस कोई नहीं है जिहड़ी पहला इंस्ट्रूमेंट मैं तुहानू दिखाया सी उस दे विच लेंस सीगा पर इस दे विच जदों तुसी सामने दरख्त नू देखोगे ना तो वह दरख्त का जिहड़ा इमेज है तुहाडे कोल पुट्ठा नज़र आएगा तो तुसी इस दे विच देख सकते हो मैं कैमरामैन साथी नूं कहूँगा कि बिल्कुल इस दे नाल लेंस लगा के दिखाने की कोशिश की जाए कि जिहड़ा सामने दरख्त है जिहड़ा साडे कोल ओह उल्टा नज़र आ रहा और बगैर लेंस दे जिहड़ा है उल्टा नज़र आ रहा तो हुण दरख्त दिखा दो दरख्त सीधा है वो दरख्त सीधा सीगा लेकिन सानू इस दे विच उल्टा नज़र आया तो उल्टा नज़र आने का कारण की बनया कि प्रकाश दियां जिहड़ियां रेखावां सीधियां चल के आ रही सी इस दे विच सीधियां गई तो हेठां नूं पहुँच गई जिहड़ियां थल्लों चलियां सी वो सीधियां गई तो उपर नूं हो गई इसलिए इमेज है जिहड़ा ये उल्टा बन गया तो ये सिद्धांत उस दे नाल असी स्पष्ट करता विद्यार्थी नूं ते इस दे लाभ सानू पता लग गए भी ये वरतियां जांदियां चीज़ां जिहड़ियां हैगियां हुण
साडे कोले इक यंत्र है जिसनूं असीं कहिंदे पेरीस्कोप। हुण पेरीस्कोप है जिहड़ा इस दे विच दो जिहड़े मिरर है 45 डिग्री ते लगाए जांदे हैं। हुण इस दा इक वड्डा बेनीफिट यह हुंदा है कि पनडुब्बियां च वरत्या जांदा, सबमरीन्स दे विच असीं वरतदे हां, जिहड़ी साडी नेवी है वह इसनूं यूज़ करदी है। हुण इस दे विच की है कि मान लो कि किसी की हाइट घट है लेकिन वह देखना चाहता भी मैनू पिछे वाला लंबा है वह अगे खड़ गया वह मैनू उधर देख नहीं दिता, तो वह इस तरह इसनों लगा के दूसरे पासे की है वह देख सकता। तो जिस तरह आप बोर्ड लगे हुए साढ़े को इस बोर्ड तो असी जे इधर न आजिए तो असी इतों ये उधर सानू नहीं दिस रहा भी उधर की हो रहा, लेकिन जदों असी इतों देखांगे ना तो सानू नज़र आएगा भी उत्थे की गतिविधियां हो रही हैं। तो मैं कैमरामैन साथी कहांगा कि इधर आके दिखाने की कोशिश कर इत्थे आके। ये उधरला हुण कंध दे पार मतलब ये चीज़ां नूं असीं देख सकते हैं। तो इस तरीके दे नाल है जिहड़ा ये पेरीस्कोप है, ये यंत्र है जिहड़े ये साडे कम करदे हैं। वो पेरीस्कोप है जिहड़ा साडा ये बहुत जगह ते यूज़ हुंदा है, जैड शेप यंत्र है 45 डिग्री ते इहदे विच दो असीं प्लेन मिरर लगाए हुए हैं और ये जिहड़े दोनों प्लेन मिरर है साडे कोल ये आम मूँह देखण वाले शीशे हुंदे हैं, तो उन्होंने लगा के एक यंत्र घर के बनाया जा सकते हैं और ये गल्लां बातां नाल नहीं दसे जा सकते, इसलिए प्रयोग की बहुत ज़्यादा महत्ता बन जाती है। इतने हुण इस तरह के होर प्रयोगों असीं तुहानूं दिखाना चाहवांगे कि ये साडे कोल इसे ते ही बेस्ड है साडा कलाइडोस्कोप। हुण कलाइडोस्कोप एक इस तरह का यंत्र है जिस दे विच के असी तीन जिहड़े हैं मिरर प्लेन मिरर लगाए हुए हुंदे हैं और 60-60 डिग्री ते इन्हां नूं फिट किया हुआ हुंदा। मैं कोशिश करदा वी जे मैं तुहानूं खोल के दिखा सकां, बिल्कुल इसनों मैं हुण खोल लिया होया ते ये तुसी देख सकते हो कि ये तिने जिहड़े प्लेन मिरर हैं यह 60-60 डिग्री ते मतलब इक्वीलेटरल ट्रैंगल इहदी फॉर्म हो रही है ते उत्थे असी ना फिट किए हुए हैं। तो उत्थे असी फिट करके इहदा फायदा की है सानू कि असी डिफरेंट टाइप्स के जिहड़े हैं इमेजिज हैं उसनों देख सकते हैं। वो मैं तुहानूं दिखाऊंगा हुण इस दे विच जिहड़े डिफरेंट टाइप के इमेजिज हैं। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ ਕਿ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ। ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦੀਆਂ ਉਸ 'ਤੇ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਕਿ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ, ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੱਧੀਆਂ ਰੇਖਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ। ਹੁਣ अगे आ जाने असी एनर्जी ते, एनर्जी कैन नीदर बी क्रिएटिड नॉर बी डिस्ट्रॉयड बट इट कैन बी ट्रांसफॉर्म्ड फ्रॉम वन फॉर्म टू द अदर फॉर्म। इन ना तो पैदा किया जा सकता ना खत्म किया जा सकता, हाँ लेकिन तुम कहो जी तुम हाथ रगड़े तुहाडे हाथ गर्म हो गए तो तुम तो पैदा करती नहीं, पर पैदा नहीं की क्योंकि जो मैं भोजन खाधा सीगा तां उस भोजन के नाल ही मेरे अंदर ऊर्जा आई सी, उही ऊर्जा ताप ऊर्जा च परिवर्तित हो गई सी। तो इस तरह के नाल ये जिहड़े ऊर्जा के कंसैप्ट हैं असी उन्हां नूं दिखा दिंदे हां। हुण देखो ये इस दे विच कोई जिंद जान नहीं है लेकिन जदों मैं इसनूं ऊर्जा दूंगा तो यह भी अपना मेरी ऊर्जा ट्रांसफर हो रही, ऊर्जा ट्रांसफर हो रही है इस दे विच, तां ये जिहड़ा ये इस तरह दी एक्टिविटीज़ तुहानूं दिखा रहा। जे मैं ज़्यादा ऊर्जा दिना तो वह ज़्यादा तेज़ हो जाता, तो मतलब ये ऊर्जा का जिहड़ा स्थानांतरण है एक तो दूसरे दे विच चले जाना यही सानू दसदा है भी यही इस तरह ही सूरज दीआं किरणां साडे ते पैंदीआं पौद्यां ते पैंदीआं, उस च बीज बणदे आ, बीज तो फुल बणदे आ, फुल तो फल बणदे आ, तो उही जिहड़ी ऊर्जा साडे शरीर दे विच जा रही है, जदों ऊर्जा साडे शरीर दे विच जा रही है उही ऊर्जा नूं असीं परिवर्तित करके कम लै रहे हां उस तो उही कम है जिहड़ा साडा अगे जाके पावर दे विच कन्वर्ट हो जांदा भी तुहाडी किन्नी पावर है कि रेट ऑफ डूइंग वर्क इज़ नोन एज़ पावर। तो कम किया गया कम बटा समा जदों असी कर देना तो साडी पावर बन जाती है, पावर नू वाट दे विच असी जिहड़ा है कैलकुलेट कर लेने ते जिहड़ा वर्क है उसनू असी जाउल दे विच कैलकुलेट कर लैने। मतलब ये चीज़ां जदों विद्यार्थी है मेरा प्रैक्टिकली सीखदा ना तो उसनू यह समझ आनी शुरू हो जाती है भी ये तो मैं भी कर सकता सीगा, तो कोई खास गल नहीं सी भी जिहड़ा मैं टीचर कर रहा है तो टीचर वर्गा ही मैं हाँ तो मैं भी कर सकता, तो फिर वो समझ आन लग जाती है उसनू भी हाँ मैं हुण इस तरह ही करया करूँगा। तो इस करके प्रैक्टिकल दी मैं जिहड़ी इंपोर्टेंस है इत्थे ज़्यादा मानदा कि जदों विद्यार्थियों हुण देखो उही हीट है जिहड़ी उसे हीट नू असी जदों दिखाने इत्थे ये एक इंस्ट्रूमेंट है साडे कोल
इस दे विच जे असी हीट देंगे तो जेडे तरल पदार्थ है वह हीट करन दे नाल फैलने शुरू हो जाते हैं। वो आप कोशिश करते हैं जे हो पाया तो, क्योंकि किसी भी प्रयोग नू करन दे लई उस दीआं कंडीशनज फुलफिल होनियां जरूरी हैं। तो हुण इत्थे मैं हीट देने की कोशिश करांगा तो आप देखते हैं कि वह देखो वह लिक्विड उपर अप उपर आना शुरू हो गया है। तुसीं देख सकते हो ये देखो तो वह क्यों उपर आ रहा, क्योंकि तरल पदार्थ है जिहड़े वह गर्म करन दे नाल फैलदे हैं तो ठंडा करन दे नाल सुंगड़नगे। तो इसका मतलब पानी है, जो मैं इतों हाथ छड़ दूँगा हाथों की गर्मी पहुँचनी बंद हो जूगी फिर वापस आ जाएगा।